अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है आप सबके? उम्मीद है जहाँ होंगे खैर आफियत से होंगे। ये जी अभी हम नाश्ता करके बैठे हैं। गला मेरा कुछ ख़राब है। आजकल यूके में जो है वो थोड़ा सा वायरस हुआ हुआ है। सबके गले ख़राब है, बुखार है, तबीयत जो है वो सबकी ऐसे है। बेटा मेरा जो है छोटा, उसको फ्लू लगा हुआ है और 3 डेज से उसको इतना फ्लू है कि उसका जो नोज़ है वो कॉन्स्टेंटली जो है ना, वो उसका नोज़ी जो है वो फ्लू में बेचारे का लगा हुआ है। और उसको बड़ा मसला है, बड़ा प्रॉब्लम है बेटे को इस वजह से। तो मेरी भी कुछ ऐसी ही कंडीशन है, तो मैंने सोचा क्यों ना थोड़ी मेडिसिन ले लें। ये मैंने अपना मेडिसिन वाला जो है ये सेक्शन जो है ये खोला है। अब इधर से ये पैरासीटामोल जो है ये लेंगे। ये पैरासीटामोल जो है ना, यहाँ से ये मिलती है। पैनाडोल नहीं यहाँ से मिलती, ये पाकिस्तान की जो है ये पैनाडोल भी मैंने यहाँ रखी हुई है। जब हम गए थे पाकिस्तान तो वहाँ से जो है ना फिर ये पैनाडोल, ये कुछ मेडिसिन वगैरह जो है ये साथ ही लेकर आए थे अपने। तो ये सिरप है जी, जो मैंने यहीं से ही लिए हैं। मैं आपको दिखाती हूँ। एक सिरप मैं पाकिस्तान से भी लाई थी, वो आप सबसे फेमिलियर होगा, दूध सा। ये जो है ये मीठा शरबत है। पाकिस्तान में लोग जो है वो इसको खांसी वगैरह में जो है वो काफ़ी इस्तेमाल करते हैं और बेनिफिशियल भी है। ये बात नहीं है कि बेनिफिशियल नहीं है। यहाँ से मैंने ये लिया था सिरप ना, कफ़ के लिए, ड्राई कफ़ के लिए, एस्डा से टिकली ड्राई कफ़ के लिए ये सिरप लिया था मैंने। और ये हनी लेमन फ्लेवर में है। बड़ा अच्छा है ये सिरप, बड़ा अच्छा है। पी के जो है वो कुछ टाइम तक जो है वो गले को काफ़ी सुकून रहता है। लेकिन जो ये वाला सिरप है, ये नाम इसका जो है ना वो बेनालिन है। ये मैंने होम बारगेन से लिया था ये सिरप। ये थोड़ा सा महंगा है, लेकिन ये है कि ये सिरप पीने से जो है ये आपको रेशा बलगम हो तो आपको काफ़ी जो है ना वो इसका सुकून रहता है गले का। और रेशा बलगम जो है वो आपका इजीली जो है ना वो फिर निकलता है। थोड़ा सा आपको सुकून रहता है। लास्ट 3 डेज से जो है वो मेरे सर में इतनी पेन थी, इतनी पेन थी, मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मतलब मेरे साथ हो क्या रहा है। तो वो बाद में मुझे है ना वो मुझे कुछ अपनी तबीयत से आइडिया हुआ कि ये ज़रूर बलगम रेशा हुआ है, जिसकी वजह से सर जो है वो इतना भारी है और सर जो है वो दर्द कर रहा है। फिर मैंने ये वाला सिरप लिया, साथ ये लिया, तो अब शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह तबीयत जो है वो काफ़ी जो है वो बेहतर है। गला कुछ ख़राब है लेकिन अब बेटर है। मेन प्रॉब्लम ये है कि इधर आपको डॉक्टर की अपॉइंटमेंट नहीं मिलती। सबसे मेन प्रॉब्लम ये है। बड़ी आपकी सीवियर कंडीशन हो तो फिर जाके जो है ना वो आपको डॉक्टर जो है वो अपॉइंटमेंट देंगे। अदरवाइज़ उन्होंने आपको यही कहना है जी ये पैरासीटामोल ले लें और ये खा लें। पैरासीटामोल लें और खा लें और 3-4 डेज़ जो है ये खा कर देखें, फ़र्क पड़ता है तो ठीक है, नहीं फ़र्क पड़ता तो फिर जो है वो अगेन जो है वो अपॉइंटमेंट लें और फिर आए। यहाँ पाकिस्तान की तरह ये सीन नहीं है कि आपका जब दिल करे आप डॉक्टर के पास जो है वो चक्कर लगाएं और चले जाएं। आपको जो है वो अपॉइंटमेंट लेके जाना पड़ता है, चाहे वो आपको आफ्टर 1 डे अपॉइंटमेंट मिले, 2 डेज़ अपॉइंटमेंट मिले, वो आपको जो है ना वो अपॉइंटमेंट लेकर ही डॉक्टर के पास जाना है। तो मौसम जो है वो आज कुछ पहले काफ़ी अच्छी धूप निकली हुई थी, अब जो है दोबारा से जो है वो सारे बादल आ गए हैं। होप्स हो कि आज बारिश का सीन मत बने। बारिश हो जाए तो फिर मामला जो हैं वो बड़े ख़राब हो जाते हैं, कपड़े वगैरह सूखते नहीं हैं, बड़ा फिर इशू रहता है इसमें। तो ये बस अब मैं ये मेडिसिन लूँगी, पैनाडोल, पैनाडोल तो नहीं, पैरासीटामोल। हमें तो पैनाडोल की आदत पड़ी हुई है, पैनाडोल तो नहीं, तो ये पैरासीटामोल लूँगी, साथ सिरप लूँगी, तो कुछ जो है ना वो सुकून मिलेगा। आप सब भी दुआओं में याद रखें और अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह की अमान में रहें और हमें ख़ास दुआ में याद रखा करें। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।